बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। एक नए व्लॉग में आपको खुशामदीद कहते हैं। तो सबसे पहले जी आप तमाम दोस्तों को दिल के अथाह गहराइयों से रमज़ान मुबारक, बहुत बहुत मुबारक हो। तो आज मैं आप दोस्तों के लिए एक छोटा सा रिव्यू लेके आया हूँ, जिसमें हम DJI स्पार्क वर्सेस DJI Phantom 4 का कैमरा टेस्ट करेंगे और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप व्लॉगिंग करना चाहते हैं या आपको नॉर्मल फुटेज चाहिए या आप एज अ प्रोफेशनल वर्क करना चाहते हैं और आपको 4K वीडियो चाहिए, तो आपको कौन सा ड्रोन लेना चाहिए। तो आज मैं रिव्यू करने जा रहा हूँ जी DJI स्पार्क वर्सेस DJI Phantom 4। तो उसके लिए हमने एक लोकेशन सेलेक्ट की है जो शहर से काफ़ी थोड़ा दूर है, क्योंकि वहाँ पे खुला एरिया है और वहाँ पे व्यू भी शाम के वक्त काफ़ी अच्छा आता है। तो अभी हम चलते हैं लोकेशन पे। तो अभी हम पहुंचे जी बदली वाला रोड पे। ये हमारी सिलेक्टेड लोकेशन थी। इस जगह पे हम अभी ड्रोन उड़ाएंगे और चेक करेंगे स्पार्क वर्सेस Phantom 4। तो पहले उड़ाते हैं जी स्पार्क और उसके बाद चेक करेंगे Phantom 4 का। तो अभी मैंने DJI स्पार्क उड़ाया। अभी तक मैंने उसकी फुटेज तो नहीं चेक की, लेकिन वीडियो में कोई शेकी नहीं थी। उड़ने में काफ़ी अच्छा था, स्मूथ स्टेबल वीडियो आ रही थी। तो क्योंकि ये वाईफाई से कनेक्ट करता है, इसलिए इसकी रेंज काफ़ी कम होती है। जो प्रोफेशनल ड्रोन होते हैं वो रेडियो फ्रिक्वेंसी से कनेक्ट करते हैं, तो इसलिए उनकी रेंज भी काफ़ी ज़्यादा होती है। तो अभी उड़ाते हैं DJI Phantom 4 और उसका रिव्यू करते हैं।
ये था जी DJI Phantom 4 जिसका अभी हमने आपको रिव्यू दिखाया। तो अभी हम इसका दोबारा कैमरा टेस्ट करने के लिए जा रहे हैं खुशाब झील पे। तो वहाँ पे जाके हम दोनों ड्रोन को दोबारा उड़ाएंगे और दोबारा से कैमरा टेस्ट करेंगे। तो अभी चलते हैं खुशाब झील पे। फाइनली हम खुशाब झील से वापस आ गए क्योंकि वहाँ के कवा एयरलाइन थी और उकाब एयरलाइन, उन्होंने आके हमारे DJI स्पार्क को घेर लिया और हंगामी हालात में हमें वहाँ लैंडिंग करना पड़ी। तो हंगामी हालात को मद्देनजर रखते हुए हमने ये फैसला किया कि हम वहाँ पे फैंटम 4 नहीं उड़ाएंगे क्योंकि चारों तरफ से हमें कवा एयरलाइन और उकाब एयरलाइन ने हमें घेरा हुआ था। तो उसके बाद हम आगे घर। तो ये था जी DJI स्पार्क वर्सेस DJI Phantom 4 का कैमरा टेस्ट जो आज हमने चेक किया, अपने फुटेज मुलाहिजा की। तो यार उसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अगर आप ट्रैवलिंग करते हैं, व्लॉगिंग करते हैं या नॉर्मल आपको फुल HD वीडियो चाहिए तो आप DJI स्पार्क खरीदें क्योंकि DJI स्पार्क 1080p तक फुल हाई रेजोल्यूशन में आपको वीडियो देता है। तो अगर आपको फिल्म मेकिंग का शौक है या आप काफ़ी हैवी वीडियो लेना चाहते हैं, 4K स्पोर्ट वीडियो लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको Phantom 4 खरीदना पड़ेगा क्योंकि Phantom 4 आपको 4K वीडियो रेजोल्यूशन देता है। तो ये था आज का हमारा एक छोटा सा अनप्रोफेशनल DJI स्पार्क वर्सेस Phantom 4 का कैमरा टेस्ट। तो यार अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।